दोस्तों ये है फिलिप्स सुप्रीम 550 वाट का मिक्सर ग्राइंडर। तो आज की वीडियो में हम आपको ये बना के दिखाने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले हम इसको चेक कर रहे हैं इसमें दिक्कत क्या है। तो इसमें हम पहले सीरीज से चेक करते हैं। देखिए, आप सुन पा रहे होंगे इस तरीके से इसमें आवाज़ आ रही है, लेकिन ये घूम नहीं रहा है। अब हम आपको जार इसका निकाल के एक बार फिर से चेक करके दिखाते हैं। ये हम इसको बोर्ड में तार को लगा रहे हैं। देखिए, थोड़ा सा घूम के रुक जा रहा है और इस तरीके से आवाज़ आ रही है। तो इसमें इसका दोस्तों देखिए, इसमें प्ले दिखा रहा है। इसका मतलब इसका बुश कटा है या फिर इसका आर्मेचर खराब होगा। चलिए हम इसको खोलते हैं। खोलने के लिए सबसे पहले हम इसका बैक पैनल निकाल लेंगे। इन सभी पेज को खोल लेंगे, पैनल हमारा बैक वाला निकल जाएगा। ये हमने निकाल दिया। ये देखिए, इसमें कॉकरोचों की बारिश है। बहुत सारे कॉकरोच इसमें अपने घर बना रखे हैं। सबसे पहले इसे हम साफ कर देते हैं। देखिए, ये हो गया है साफ। जिसमें ढेर सारे कॉकरोच उसके अंडे थे। अब हम इसको मोटर को खोल के निकालेंगे। उससे पहले हम इसमें देख लेते हैं कनेक्शन हमारा कौन सा कहाँ पे है। फिर से हमें लगाना होगा, तो हम कनेक्शन देखते हुए सभी तार को निकाल लेंगे एक एक करके। सारे कनेक्शन को इस तरीके से निकाल लेते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जैसे निकाला है वैसे ही लगाना भी है। अब हम इन तार को यहाँ से निकाल के, इसके बाद जो पीछे वाला ये बैक है फिलिप्स का है। ये मिक्सर ग्राइंडर इसलिए काफ़ी पैकिंग इसमें लगी हुई है, काफ़ी सेफ्टी है इसका। हम पहले ये वाला 4 पेंच खोलेंगे तो इसका जो ऊपर का जो हमारे मोटर ढकी हुई है प्लास्टिक से, ये हमारा बाहर आ जाएगा। तो हम 4 पेंच खोल के इसको बाहर कर लेते हैं पहले। तो देखिए दोस्तों, हमने ये पेंच खोल के ये प्लास्टिक इसका निकाल लिया है, जिससे हमारी मोटर दिखने लगी। अब देखिए, इस प्लास्टिक के नीचे एक रबड़ भी लगा हुआ है। रबड़ दोस्तों वाइब्रेशन को कम करने के लिए लगाया जाता है। अब हम इस बैक, ये जो हमारा फ्रेम है, इसको निकालने के लिए हमें ये दोनों नट खोलना पड़ेगा। ये दोनों नट खोलने के बाद देखिए, हमने रबड़ हटाया। रबड़ के नीचे भी 2 नट है इसमें, यानी कि 4 नट है दोस्तों। टोटल 4 नट ये हम खोल लेते हैं। ये वाला फ्रेम हमारा जो है निकल जाएगा। तो चलिए, ये देखिए यहाँ से निकालते हैं। ये ऊपर वाला फ्रेम हमारा निकलेगा, लेकिन अभी कपलर लगा हुआ है इसका। तो जब तक ये कपलर नहीं निकालेंगे तब तक ये हमारा फ्रेम नहीं निकलेगा। तो कपलर को हम दाहिने साइड घुमाएंगे किसी चीज़ से, तो ये हमारा कपलर घूम जाएगा इस तरीके से। उसके बाद ये कपलर हमारा निकल आएगा। कपलर निकलने के बाद अब इस फ्रेम को ऊपर वाले को हम ऊपर निकाल लेंगे, तो ये हमारा फ्रेम निकल जाएगा। थोड़ा सा पेच कहीं अटका हुआ है, इसको भी खोल ढीला कर देते हैं। ये पेज को खोलने के बाद थोड़ा सा टाइट है, पेज खोल लेते हैं, जिससे कि हमारा ऊपर वाला जो हमारा फ्रेम है ये निकल जाएगा। देखते हैं, ये देखिए हमारा ऊपर का फ्रेम निकल गया। अब इसमें देखिए ऊपर भी 4 नट है दोस्तों, 2 इस साइड में है। पहले इसे हम खोल लेते हैं पेज को। ये ऊपर वाला फ्रेम है, इसमें भी मोटर की सेफ्टी के लिए लगाया गया है, ताकि मोटर के ऊपर गंदगी ना जमे। तो इस पेज को हमने खोल लिया। 2 पेज और हैं दोस्तों साइड में। इन दोनों पेज को खोलने के बाद ये ऊपर वाला हिस्सा भी हम निकाल लेंगे। तो पहले हम इसे खोल लेते हैं। ये हमारे दोनों पेज अब खुल चुके हैं। अब इसको हम ऊपर की ओर खींचेंगे तो ये हमारा निकल जाएगा, जिसपे हमारा इसके बाद हमारा मोटर दिखने लगेगा। ये हमारी दोस्तों मेन मोटर है जो हमारी घूमती है। तो चलिए इसमें दिखाते हैं। पहले हम मोटर को बाहर निकाल लेते हैं इस फ्रेम से। ये हमने निकाल लिया है मोटर को। अब देखिए इसमें कौन सी बूस कटी हुई है इसकी। ये देखिए ऊपर वाले रॉड को घुमाने पे देखिए हल्का सा प्ले आ रहा है, यानी ऊपर वाली बुश हमारी खराब है इसमें की। आपको और पास करके दिखाते हैं। बहुत ही
ज़्यादा प्ले आ रहा है इसलिए आवाज़ काफ़ी ज़्यादा थी। अब इस बुश को हम बदलेंगे। चलिए आपको बताते हैं कैसे इसको खोलना है मोटर को और कैसे बुश को बदलना है। सबसे पहले इसमें 2 पेज जो दिए हुए हैं, इस बुश को बदलने के लिए सबसे पहले जो है इसका हम इन दोनों पेज को खोल लेते हैं। उसके बाद हम इसका कार्बन निकालेंगे, फिर मोटर खोल लेंगे। ये हमारा कार्बन भी है यहाँ पे एक, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये एक इस साइड में लगा है, एक दूसरे साइड में है। ये लॉक पे है, ये देखिए हल्का सा लॉक है। इसमें हम पेचकस की सहायता से लॉक को हल्का सा प्रेस करेंगे तो हमारा जो है कार्बन बाहर आ जाएगा इस तरीके से। ये देखिए निकल गया। अब ये कार्बन हमारा बाहर आ गया। इसी तरीके से वापस हमें लगाना भी है बाद में। ये है कार्बन, इसी तरीके का दूसरे साइड भी है कार्बन, दूसरे साइड भी इसी तरीके से निकाल लेते हैं। ये दोनों कार्बन निकालने के बाद हम इन मोटर को जो पंखी लगी हुई इस पंखी को निकाल लेते हैं। ये देखिए पंखी हमने निकाल दिया। अब हमारी मोटर जो है आराम से दोनों साइड से खुल जाएगी और निकल जाएगी। ये हमारी मोटर जो है दोनों अलग हो गई, आर्मेचर इसका बाहर आ चुका है। अब ये देखिए इसमें का नीचे वाला बुश हमें लगता है ठीक है और ऊपर वाला बुश कटा हुआ है। चलिए हम दिखाते हैं कौन सा बुश कटा है। तो नीचे देखिए हमारा रॉड भी ठीक है, इसका मतलब बुश भी ठीक होगा। तो चलिए ऊपर वाला हम निकालते हैं। ये देखिए इसमें की ऊपर वाली हल्की सी रॉड भी इसकी घिस चुकी है और ये हमें सरिस कागज से मांगना पड़ेगा हल्का सा बराबर हो जाए और टाइट बुश बैठाना पड़ेगा दूसरा वाला। और ये बुश निकाल के इसकी जगह पे हमें नया बुश डालना पड़ेगा इसकी जगह पे। तो चलिए सबसे पहले इस आर्मेचर को हम थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें जो है ये वाले प्लेट में ये बुश निकाल के नया बुश डालेंगे। ये हमारे पास एक नया बुश है, इसका नंबर है दोस्तों 4X करके, और जो इसके अंदर है हम आपको अभी निकाल के दिखाते हैं कौन सा है। ये इसमें हमने इसको साफ़ कर लिया है अच्छी तरीके से। ये देखिए साफ़ करने के बाद ये बुश हमारा इसमें एकदम टाइट बैठेगा। ये देखिए इसमें प्ले बिल्कुल ना के बराबर है, टाइट बैठा है, इसका मतलब ये हमारा चल जाएगा। अब चलिए हम पुराने वाले बुश को पहले निकाल लेते हैं। इसके लिए हमें एक पाइप की ज़रूरत पड़ेगी और इसको हम इस जगह पे लगा लेते हैं। पहले लगाने के बाद इस पर हम इसको एक हल्का सा सॉफ्ट की सहायता से हथौड़ी मारेंगे इस पर। हथौड़ी मारने के बाद ये हमारा जो है पुराना वाला बुश इसमें से निकल जाएगा। ये देखिए इस तरीके से निकल गया। ये है कॉटन इसका, इसको फिर से सिम लगा देते हैं। ये पुराना बुश का नंबर देखिए, इसमें 750 लिखा होगा शायद। हाँ देखिए दोस्तों 750 था, लेकिन हम इसकी जगह इसमें प्ले ज़्यादा आ गया, रॉड हमने थोड़ा घिस दी है तो पतली भी होगा, इसलिए हम इसमें 4X लगा रहे हैं, थोड़ा टाइट बैठेगा। अब इसको हम साइड में रखते हैं और इसमें हम नया वाला बुश लगा के फिर से इसको पैक कर देते हैं जैसे कि हमने इसको निकाला है। सबसे पहले इसको कॉटन रख के इस कॉटन में थोड़ा सा हम तेल डाल देंगे ताकि बुश मोटर घूमते वक्त बुश ज़्यादा गर्म ना हो। ऑयल रहता है तो बुश ठंडा रखता है ऑयल बुश को ऑयल। तो अब हम क्या करेंगे, ऑयल डालने के बाद ऊपर की जो पैकिंग है इसमें पैकिंग इसकी लगा देंगे और बुश हमारा टाइट बैठ जाएगा। ये है इसकी पैकिंग। अब इसको अच्छे तरीके से हम बैठा लेते हैं। पहले बुश को बैठाने के लिए दोस्तों हमें फिर से पाइप की जरूरत पड़ेगी। हम जमीन पे इसको या किसी ठोस जगह पे रख के इस पाइप की सहायता से इस बुश को बैठा सकते हैं। ये देखिए हमने इसको ठोक के अच्छी तरीके से इस तरीके से बैठा दिया है बुश को। अब हम इसको फिर से फिट कर लेते हैं जिस तरीके से हमने खोला था। पहले हम इसमें वाशर लगा के इसकी जो आर्मेचर है और फील्ड है दोनों बराबर में रखेंगे। पहले हम नीचे वाला
जो है बुश आर्मेचर को नीचे वाले बुश में बैठा लेते हैं इस तरीके से। देखिए घूम रहा है। अब हम ऊपर वाला इसका प्लेट जो है इसमें लगाएंगे। लगाने के बाद देखिए हमारा ये घूम रहा है। अभी टाइट करने के बाद ये बिल्कुल फ्री हो जाएगा। अभी थोड़ा हमें टाइट लग रहा है चलने में। जब हम इसका पेच लगा देंगे, टाइट कर देंगे, तो ये बराबर बैठ जाएगा। अब हम पेच को पहले लगा के फिट कर देते हैं। पहले हम पेच को हाथ से हल्के से घुमा के इसे फंसा लेंगे। उसके बाद रिंच से बढ़िया से टाइट कर देंगे पेच को। ये पेच हमारा बिल्कुल टाइट हो गया। देखिए बिल्कुल हाथ से घुमाने पे कितना फ्री घूम रहा है। इस तरीके से आर्मेचर हमारा फील्ड में घूमना चाहिए, यानी कि हमारी मोटर एकदम फिक्स हो चुकी है। अब हम इसकी पैकिंग जो हमारे फ्रेम में हमने खोला था उसको फ्रेम में फिट करना है। उससे पहले हम इसका कार्बन लगा देते हैं, क्योंकि फ्रेम में लगाने के बाद कार्बन नहीं लगा पाएंगे। सबसे पहले इसका हम कार्बन को इस तरीके से फिट कर लेंगे जैसे कि खोला था हमने। इस तरीके से लगा के इसका लॉक हम लगा देंगे। लॉक नहीं लगाएंगे तो दोस्तों ये बाहर फेंक देगा और फिर हमारा मोटर चलेगा नहीं। लॉक को हम लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इस लॉक को प्रेस करेंगे हल्के हाथ से, तो इसमें बैठ जाएगा और ये फंस जाएगा। इसी तरीके दूसरा वाला कार्बन भी हम लगा के लॉक को फंसा देंगे, इस तरफ वाला। चलिए लगा देते हैं हम। ये हमारा दोनों कार्बन लग गया है। अब हम इसकी एक बार टेस्टिंग कर लेते हैं। टेस्टिंग करने के बाद हम इसको पैक करेंगे। तो ये ब्लैक वाला वायर दोस्तों हमारा जो है कॉमन रहेगा। आपको दिखा रहा हूँ, इसमें एक पिन बनी हुई है। ये देखिए ये हमारा मेन पे रहेगा, जो हमारा ऑटो कट पे लगा होता है, ताकि ओवरलोड पे ऑटो कट बंद हो जाता है। ये ब्लैक वाला वायर हमारा कॉमन है, बाकी 3 हमारा स्पीड होता है। तो ब्लैक वाले वायर में हम तार को यहाँ पे ज्वाइन करके और बाकी 3 स्पीड में हम चेक करते हैं। देखिए हमारा मोटर घूम रहा है। मोटर हमारी घूम रही है लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है बिल्कुल भी। एकदम मतलब हमारा फिक्स बैठा हुआ है और हमारा बुश एकदम करेक्ट ठीक तरीके से एकदम मोटर में फिट हो चुका है। अब हम इसको इस फ्रेम में बैठा के पैक कर देते हैं, जैसा कि हमने खोला था इसको उसी तरीके से सेम। सबसे पहले हम मोटर को इसमें ऊपर बैठाएंगे और इसकी सेटिंग कर लेंगे, ये कैसे किस तरीके से बैठा था, ठीक बैठा है कि नहीं। इसके बाद इसका ऊपर वाला फ्रेम हम लगाएंगे इसको, और इसको पीछे साइड से ऊपर साइड से जो 4 पेच लगे थे इसमें पेच लगा के इसको हम बढ़िया तरीके से टाइट कर देंगे। ये हमने पेच लगा के इसको टाइट कर दिया है। ओके, अब इसका ऊपर वाला हिस्सा हम लगाएंगे और इसके बाद हम इसको पलट के अंदर से पेच लगा के टाइट कर देंगे। पेच लगाने के बाद टाइट करने के बाद ये हमारी मिक्सी केवल बैक पैनल पे पेच लगाएंगे। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। तो चलिए हम इसको पहले पैकिंग कर लेते हैं। ये हमारे मोटर की फिटिंग हो चुकी है। ये पंखी भी हमने लगा दी है। अब आई बारी कनेक्शन की। तो कनेक्शन हमने जैसे इसको पहले निकाला था उसी तरीके से हम कनेक्शन करेंगे। ये जो मेन वायर है इसका मेन लीड का वायर, एक हमारा ब्लैक वाला वायर जो है रोटरी पे होगा। रोटरी के बीच वाले पॉइंट पे यानी मेन वाले एल वाले पॉइंट पे हम मेन लीड का ब्लैक वायर यानी एक वायर, कोई भी एक वायर हम लगा देंगे। ग्रीन वाला टूटा हुआ तार है इंडिकेटर का। और जो मेन लीड का दूसरा वायर लाल वाला बच रहा है वो हमारा ऑटो कट यानी मिक्सर का जो ओवरलोड का ऑटो कट होता है उसका एक पॉइंट पे लगेगा। और उसके दूसरे पॉइंट पे जो थोड़ा सा तार निकला हुआ है वो हमारे मेन वायर यानी कॉमन वायर, मोटर के कॉमन वायर से कनेक्ट होगा। बाकी का जो स्पीड वायर हमने जहाँ से निकाला था उसी पॉइंट पे हम इसको लगा के फिट कर लेते हैं। ये हमने इसको वायर को लगा दिया है। ये हमारा मिक्सर ग्राइंडर जो है फिटिंग हो चुका है। अब हम इसको आपको चेक करके दिखाते हैं। तो देखिए हमने बटन को चालू किया, ये हमने बटन चालू किया। देखिए कितना शांत चल रहा है, बिल्कुल आवाज़ नहीं है और पहले से स्पीड भी इसकी अधिक है। एक बार इसका हम कपलर लगा के आपको चला कर दिखाते हैं। आप लोग देख सकते हैं कपलर लग गया। अब इसको हम बटन चालू करके चलाते हैं। आवाज़ आ रही होगी।
बिल्कुल साइलेंट चल रहा है। तो दोस्तों ऐसे ही आप बना सकते हैं। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए।